हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज मेरे यहाँ बारिश हो रही है। सुबह से ही सो के उठी थी तभी बारिश हो रही थी। अभी भी हो रही है। बज रहा है 4:30। आइए दिखाते हैं आप लोगों को। ये देखिए, पूरा दिन आज बारिश हुई है। मौसम बहुत ठंडा हो गया है। मैं तो देखिए ओढ़ी ओढ़ी हूँ, मुझे तो बहुत ठंडी लग रही है। आज की बारिश से दोस्तों स्वेटर निकालना पड़ेगा। सोच रही हूँ सुबह हाफ स्वेटर निकाल दूँ। ये देखिए कैसे पूरा दिन इसी तरह बारिश हुई है। देखो दोस्तों, क्या कर रहे हो अभी? मैं बारिश का पानी पी रहा हूँ। अच्छा। हाँ, मुझे प्यास लगी। दोस्तों एक और जादू दिखाओ। चलिए ठीक है, आप लोग बताइए कहाँ कहाँ बारिश हुई है, कमेंट करके। बाय।